हे गाइस, वेलकम टू न्यू वीडियो। आज हम करेंगे ब्रेड पकौड़ा चैलेंज। तो मेरे पास 10 है और मेरे पास भी 10 है और साथ में हमने सॉस लिया है और पानी है हमारे पास सपोर्ट के लिए। तो हमारा ये वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया। इसका रीजन है हम थोड़े बिजी थे ये पास्ट 2 वीक्स, तो अपलोड करने में लेट हो गया। हाँ। और इस वीडियो में कोई टाइमर नहीं होगा, जो फर्स्ट खत्म करता है फिनिश करता है वही विनर होगा। और वीडियो को एंड तक देखना, इसमें बहुत इंटरेस्टिंग पनिशमेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। 3, 2, 1 गो।
पेट तो पूरा भर चुका है। तो जैसा कि आपने देखा, हार गया और मैं जीत गया। तो एज प्रोमिस्ड एक पनिशमेंट है जो है Yeah, boy. तो चलिए शुरू करते हैं। खाना ही पड़ेगा खाना ही पड़ेगा। मैं क्या बोलता हूँ, एक के बजाय 2 खा लेता हूँ। भाई। रहने दे, उस दिन याद नहीं है 2 चिली फ्लेक्स के बाद बोला था, फिर मैंने बोला कि 1 चिली फ्लेक्स खा ले। चलो ठीक है, एक तो खाना ही पड़ेगा, खा ले। उल्टा पकड़, खाना ही पड़ेगा यार। पानी भी नहीं पी सकता, पूरा पूरा कंप्लीट होगा तो अपना माउथ दिखाएगा, फिर पानी मिलेगा। तो पानी सामने तो रख भाई। ये रहा पानी। ऐसे प्रॉब्लम होना तो प्रॉब्लम होने से देखो। You can do it. ज्यादा तीखा था। पानी दे। आया ना मजा? पिछली बार तो बड़ा हंस रहा था मेरे पे। जो भी बोल, चिली फ्लेक्स बहुत इजी था। वो है, ये मिर्ची बहुत रियल तीखा चिली होता है, ग्रीन चिली वो है। जो भी हो, होप करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। बहुत ही बड़ा वीडियो था, पनिशमेंट था, बहुत कुछ खाए पिए हमने। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।